दोस्तों हमारे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके सामने ब्रोजेडेक्स सिरप और ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप के बारे में बताऊंगा दोस्तों। इसके क्या क्या यूजेज हैं और किस प्रकार यूज किया जाता है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा। इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि हर रोज़ मैं मेडिसिन के बारे में नए नए वीडियो लेके आता हूँ दोस्तों। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ब्रोजेडेक्स सिरप वेट कप के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है और ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप डायबिटीज़ के पेशेंट को यूज की जाती है। ये भी वेट कप के लिए बहुत ही बेस्ट सिरप है दोस्तों इसकी अगर प्राइस की बात करें तो दोनों आपको 100 रुपये के आसपास मिल जाएगी हर एक केमिस्ट में दोस्तों देखते हैं इसके कंटेंट के बारे में। इन दोनों में दोस्तों टर्बुटालिन सल्फेट, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड और गाउप्सिन और मेंथॉल कंटेंट होता है दोस्तों ब्रोजेडेक्स और ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप वेट कफ के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है दोस्तों। कफ के लिए ये सिरप का यूज़ ज़्यादा मात्रा में किया जाता है दोस्तों। ये बहुत ही फेमस है सिरप दोस्तों। इस सिरप का यूज़ स्मोकिंग करने से या ड्रिंकिंग करने से या वायरल इन्फेक्शन से आपको चेस्ट में कफ जम हो जाता है, जिसको निकालने के लिए आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ये वेट कप के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है दोस्तों। इसका यूज़ दोस्तों आप एक दिन में 2 से 3 टाइम 10 ml एक टाइम में ले सकते हैं दोस्तों। और इस सिरप का यूज़ बच्चों को भी आप कर सकते हैं दोस्तों बच्चों को आप 2.5 ml दिन में 2 टाइम दे सकते हैं दोस्तों। इसके ओवरडोज होने से या आपको सूट नहीं होने से साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं दोस्तों, जैसे पसीना ज़्यादा आ जाना या दोस्तों चक्कर आ जाना, दस्त लग जाना, उल्टी होना या सिर दर्द होना। इसके नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट है दोस्तों अगर इस वीडियो के बारे में आपको और भी कोई जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। आज तक के लिए इतना ही। जय हिंद।